बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ, आप लोग भी खैरियत से होंगे। अरे बबलू नज़र नहीं आ रहे, पता नहीं कहाँ चले गए बबलू। बा अल्लाह, देखो ज़रा बबलू कैसे आ रहे हैं बबलू। अरे उठिए, उठ के आइए ना। अच्छा, ये आज आपको कैसे पता कि आज मैं परिंदे की फरियाद की नज़म पढ़ने वाली हूँ? अच्छा अच्छा, बैठिए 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 बैठिए। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, मैं आपको सलाम कर रही हूँ। हाँ, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अच्छा बबलू, आपको कैसे पता कि ये आज मैं परिंदे की फरियाद वाली नज़म कर रही हूँ? आपके दिमाग में ये बात थी? कहाँ पे? अच्छा, ये आपका दिमाग है। अच्छा, अच्छा। हाँ, हाँ। अच्छा, अच्छा। अब ऐसा हो गया। अरे नहीं, नहीं, नाराज़ नहीं होइए। अरे, अरे, अरे! आपको नाराज़ नहीं कर रही बबलू। आप नाराज़ नहीं होइए ना प्लीज़। अब मैं नज़म पढ़ती हूँ, आप ज़रा बच्चों को प्यार से बताइए इस नज़म के बारे में। हाँ बबलू, बिल्कुल बताइए। आता है याद मुझको गुज़रा हुआ ज़माना, वो बाग़ की बहारें, वो सब चहचहाना, आज़ादियाँ कहाँ वो अब अपने घोंसले की, अपनी खुशी से आना, अपनी खुशी से जाना। लगती है चोट दिल पर, आता है याद जिस दम, शबनम के आँसुओं पर कलियों का मुस्कुराना। वो प्यारी प्यारी सूरत, वो कामनी सी मूरत, आबाद जिसके दम से था मेरा आशियाना। आई नहीं सदाएं उसकी मेरे कब्ज़ में, होती मेरी रिहाई कै काश मेरे बस में। क्या बदनसीब हूँ मैं, घर को तरस रहा हूँ, साथी तो हैं वतन में, मैं कैद में पड़ा हूँ। आई बहार कलियाँ फूलों की हंस रही हैं, मैं इस अंधेरे घर में किस्मत को रो रहा हूँ। इस कैद का इलाही दुखड़ा किसे सुनाऊँ, डर है यही कब्ज़ में मैं गम से ना मर जाऊँ। जब से चमन छटा है, हाँ ये हाल हो गया है, दिल गम को खा रहा है, गम दिल को खा रहा है। गाना उसे समझकर खुश हूँ ना सुनने वाले, दुखे हुए दिलों की फरियाद ये सदा है। आज़ाद मुझको कर दे ओ कैद करने वाले, मैं बेज़बान हूँ कैदी तू छोड़ कर दुआ ले। देखा बच्चों, कितनी प्यारी नज़म थी, है ना बबलू? और इस नज़म में हमें ये पता सबक मिलता है कि हमें परिंदों को आज़ाद कर देना चाहिए, उन्हें कैद नहीं रखना चाहिए। बबलू भी यही कह रहे हैं, उनको कैद नहीं रखना चाहिए, आज़ाद कर देना चाहिए। हाँ, बिल्कुल परिंदों को आज़ाद कर देना चाहिए। हाँ, आप भी उड़ने वाले हैं परिंदों की तरह? अच्छा, ओहो! अच्छा उड़ रहे हैं, उड़ के जा रहे हैं? अच्छा बच्चे, अब बबलू जा रहे हैं। प्यारे बच्चों, मेरे इस इल्म ख़ज़ाने को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।